ये आयुर्वेद का एक बहुत ही दिव्य औषधि है जिसके विषय में हम चर्चा करने जा रहे हैं आज। हालांकि जो वाशा की कई सारी प्रजातियां होती हैं, 4 प्रजातियां इसकी होती हैं, तो उन 4 प्रजातियों में से सफ़ेद, काला और पीला, ये 3 प्रजातियां बहुत तायत में आयुर्वेद में प्रयुक्त की जाती हैं। और ये जो पीला वासा है यह लगभग जंगलों में काफ़ी पाया जाता है और कट सरैया भी बोलते हैं। ये पीला कट सरैया यह आयुर्वेद के अंदर विशेष करके जो लंग्स की परेशानियां हैं, जो कफ के जो रोग हैं, उसके लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। बहुत ही अच्छा प्रयोग है कफ रोगों के लिए। इतनी भी भयानक खांसी हो, इसको यदि आप सिर्फ इस पीले वासे को चाय की तरह से भी यदि आप पी लेते हैं, चाय की तरह से भी आप काढ़ा बना करके ले लेते हैं, तो आपको पूरा लाभ हो जाएगा। 5-7 पत्तियों को कूट करके इसको आप उबाल करके यदि आप काढ़ा बना करके पीते हैं सुबह शाम, तो कितनी भी भयानक खांसी हो, किसी भी तरह की खांसी की परेशानी हो, इससे आपको तुरंत राहत मिलेगा। सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो, तो खांसी के रोगों में ये अत्यंत रामबाण है। 5-7 पत्तियों को उबालिए, छान करके आप इसको पिए। तो यदि आप पीते हैं प्रातः सायं, तो आपको मिलेगी कफ जन्य जो व्याधियां हैं, जो भयानक रोग है, उससे मुक्ति। अभी हम चर्चा कर रहे हैं इस पीले वासा के संदर्भ में। जो पिया वासा है आपकी कफ जन्य जो विकृतियां हैं, व्याधियां हैं, उसको दूर करने में पूर्णतः सक्षम है। और जब छोटे छोटे बच्चे हैं जिनको बलगम है, खांसी है, कफ है, छोटा बच्चा है, तो ये 2-3 पत्ती को निकाल लीजिए, 1-2 पत्ती तुलसी का, इसको घोट करके थोड़ा सा पानी निकाल करके 1-2 चम्मच रस, थोड़ा शहद मिला के आप चटा दीजिए, आप देखेंगे तुरंत लाभ हो जाएगा। और यदि उसको आप 2-4 बार 2-3 दिन पिला दें, तो कहना ही क्या, कितना भी भयानक कफ की बीमारी है, कफ का रोग है, बच्चों की जो खांसी है वह बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। दूसरा, इन पत्तियों को तोड़ करके पीस करके अच्छी तरह से उसमें थोड़ी काली मिर्च मिला करके, और यदि आप छोटे छोटे दाना बना करके गोली बना करके रखते हैं, तो आप बड़े हों तो उस गोली को आप चूस भी सकते हैं, और छोटे बच्चे हों तो इसको घिस करके भी थोड़ा सा शहद मिलाकर चटा देने से खांसी ठीक हो जाएगी हमेशा के लिए। और यदि आप चमत्कार भी दिखाना चाहते हैं, ये निरापद प्रयोग है। आपके घर और अड़ोस पड़ोस में किसी को खांसी है तो ले जाइए, पिला दीजिए, उसको कहिए ये काढ़ा बना करके उसमें मिला दीजिए, आप थोड़े तुलसी, लौंग, इलायची या सुगंधित स्वादिष्ट पेय बना करके आप पिला दीजिए। आप देखेंगे खांसी से आपका पड़ोसी परेशान नहीं होगा और आपको दुआएं देगा, आपको शुभकामनाएं देगा। और हम स्वासारी क्वाथ जो बनाते हैं कफ बलगम खांसी के लिए, उसमें भी यह एक प्रमुख घटक है, उसके लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। स्वासारी क्वाथ बनाया मिलता है, काढ़ा बना करके पीने से कफ, श्वास, खांसी ठीक हो जाता है। स्वासारी क्वाथ हमारे सेवा केंद्रों में मिल जाता है, तो बहुत ही गुणकारी है। फिर भी यदि ताज़ा बासा मिल जाए तो कहना ही क्या, ना मिले तो मैंने बता दिया आपको उसका वैकल्पिक उपाय। पर नहीं रहना है आपको बीमार, कैसे भी आप हो सकते हो ठीक, कभी भी रोग को और कभी भी किसी भी तरह की परेशानी को, मुसीबत को आप छोटा ना समझें, इसका आप सद्य निदान करें, निदान करके तुरंत चिकित्सा करें, ये बहुत ज़रूरी है। तो ये बहुत ही अच्छा मैंने प्रयोग आपको बताया। आइए अपने घर में इसको आप लगाइए, ये बहुत ज़रूरी है, और लगा करके आप स्वस्थ कर सकते हैं अपने पड़ोसी को भी। अपने आप तो स्वस्थ रहेंगे ही रहेंगे। तो हमारा जो सिद्धांत है सर्वे भवन्तु सुखिना, उसको हमें सार्थक कर करके दिखाना है। सर्वे सन्तु निरामया, कोई भी जो है रोग से पीड़ित ना हो, रोग से रहित हों, यही हमारा संकल्प है, उसी के लिए हमारा मिशन है। निश्चित रूप से मैं समझता हूँ कि आप हमारे उस कार्यक्रम के सहभागी हैं, इसको हमें जन जन तक पहुँचाना है।